क्या आपको पता है किल्ड और सेमी किल्ड के अंदर फर्क क्या है? किल्ड स्टील क्या होता है? जब हमारा स्टील मेल्टिंग होता है तो उसके अंदर बहुत सारे ऑक्सीजन पार्टिकल रहता है एज ए इम्प्योरिटी, तो इसको अनकिल्ड स्टील बोला जाता है। तो इसके अंदर अगर स्टील मेल्टिंग में हम सिलिकॉन ऐड करेंगे, सिलिकॉन या एल्यूमिनियम, तो सिलिकॉन ऐड करने से क्या होगा, एक क्रेटर के अंदर हमारा जितने भी ऑक्सीजन है SiO2 होके ऊपर आ जाएगा, बाकी पूरा स्टील हमें पूरा क्लीन और साउंड स्टील मिलेगा, जिसको बोलते हैं हमारा किल्ड स्टील। तो सिलिकॉन हमारा यूज होता है एज ए डीऑक्सीडाइजिंग एजेंट, स्टील के अंदर से ऑक्सीजन रिमूव करने के लिए।